الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يوم نقول لجهنم هل امتلأت وتقول هل من مزيد وأزلفت الجنة للمتقين غير بعيد هذا ما توعدون لكل أواب حفيظ من خشي الرحمن بالغيب وجاء بقلب منيب ادخلوها بسلام ذلك يوم الخلود لهم ما يشاءون فيها ولدينا مزيد وكم أهلكنا قبلهم من قرن هم أشد منهم بطشا فنقبوا في البلاد هل من محيص إن في ذلك لذكرى لمن كان له قلب أو ألقى السمع وهو شهيد ولقد خلقنا السماوات والأرض وما بينهما في ستة أيام وما مسنا من لغوب فاصبر على ما يقولون وسبح بحمد ربك قبل طلوع الشمس وقبل الغروب ومن الليل فسبح وأدبار السجود واستمع يوم ينادي المنادي من مكان قريب يوم يسمعون الصيحة بالحق ذلك يوم الخروج إنا نحن نحيي ونميت وإلينا المصير يوم تشقق الأرض عنهم صراعا ذلك حشر علينا يسير نحن أعلم بما يقولون وما أنت عليهم بجبار فذكر بالقرآن من يخاف وعيد وقال تبارك وتعالى أيضا زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب بزرگان محترم ملت اسلامیہ کے نوجوانوں اور پردہ نشین خواتین اسلام تمام تعریفیں اور ہر طرح کی حمد و ثنا ہر قسم کی بڑائی اور بزرگی اور میری اور آپ سبھی حضرات اور خواتین کی ہر چھوٹی بڑی عبادت صرف اور صرف اس رب ذوالجلال کا حق ہے جو ہم سب کا تنہا خالق ہے ہم سب کا تنہا مالک ہے اور اس کائنات کے ذرے ذرے کا تنہا معبود برحق بھی ہے۔ درود و سلام ہو پیارے نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات گرامی پر جنہیں اللہ تبارک و تعالی نے ہماری اور آپ کی رہنمائی اور رہبری کے لیے ہم اور آپ کو اللہ تبارک و تعالی کا دین پہنچانے سمجھانے کے لیے اس پر عمل کر کے عملی نمونہ بن کر دکھلانے کے لیے اس دنیا کے اندر بھیجا، جنہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی اس ذمہ داری کو بھرپور طریقے سے نبھایا، اس کا حق ادا کیا، قربانیاں دی، تکلیفیں اٹھائی، لیکن امت پر اپنے احسان کو مکمل کر کے اس دنیا سے رخصت ہوئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے دیا ہوا دین بڑی وضاحت کے ساتھ ہم اور آپ تک پہنچ گیا۔ حاضرین گرامی، اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہم اور آپ کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا، اپنی بندگی کے لیے پیدا کیا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی یا اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت، اس کا مطلب صرف یہ نہیں کہ ہم نمازوں کی پابندی کریں، روزے رکھیں، زکوٰۃ ادا کریں، حج کریں،
اسلام کی نظر میں عبادت کا معنی ہماری اور آپ کی زندگی کے ہر مسئلے کو اپنے گھیرے میں لیا ہوا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت میں زندگی گزرنے کا مطلب یہ ہے کہ ہماری زندگی کا ہر معاملہ، چاہے ہم تنہا ہوں یا لوگوں کے درمیان ہوں، ہماری اپنی پرسنل انفرادی زندگی ہو یا ہمارے اپنے گھر بار کی یا ہمارے خاندان قبیلے کی زندگی ہو، یا پھر ہم اور آپ سماج اور معاشرے سے جو تعلقات رکھتے ہیں نبھاتے ہیں وہ معاملہ ہو، ہماری اور آپ کی خوشیاں ہوں، ہمارا اور آپ کا غم ہو، ہماری اور آپ کی تجارت اور لین دین ہو، ہمارے اور آپ کے سماج کے شادی بیاہ طلاق خلا کا معاملہ ہو، زندگی کا ہر معاملہ، حتیٰ کہ ایک انسان اپنے گھر کے اندر پالنے والے یا آس پاس پائے جانے والے جانداروں جانوروں کے ساتھ بھی معاملہ کرتا ہو، ہر جگہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کا باب ہمارے سامنے کھلا ہے، ہر جگہ اللہ تعالیٰ کی تعلیمات کے مطابق اپنی زندگی کو گزارنا اصل میں یہ بندگی ہے۔ بندگی کا سادہ معنی اگر ہم کہیں تو غلامی، ہم غلام ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے۔ آدمی پرانے زمانے میں جب غلامی کا دور تھا، چند پیسے دے کر کسی آدمی کو اپنا غلام بنا لیتا، خود مالک بن جاتا تھا، چند پیسوں کے عوض یا میدان جنگ میں اسے گرفتار کر لینے کے بعد جب وہ اسے غلام بنا لے اور غلام اس کا پابند ہو کہ اس کے اشاروں کے مطابق کام کرے، اٹھے بیٹھے چلے پھرے، تو آپ سوچو یہ ہماری زندگی، ہمارا وجود، ہمارا سب کچھ تو بس اسی رب کا دیا ہوا ہے، ہم تو اسی کے غلام ہیں۔ یہ تو ہمارے اور آپ کی سعادت مندی ہوگی کہ ہم اپنے آپ کو غلام سمجھیں، مانیں کہ ہم غلام ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ کے، ورنہ غلامی تو ہے، وہ حقیقت ہے، اس سے تو کسی کو انکار نہیں۔ جو سرکش ہے، جو باغی ہے، جو نافرمان ہے، جو اللہ تعالیٰ کی احکامات کے خلاف ورزی کرتا، وہ بھی غلام ہے۔ اور ہم اور آپ اگر اللہ کی توفیق سے اللہ تعالیٰ کے احکام کی، اس کے فرامین کی پابندی کر رہے ہیں، ہم بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کے غلام ہیں۔ بس فرق یہ ہے کہ ایک اپنی غلامی کو پہچاننے کے باوجود انکاری ہے اور نقصان میں ہے، اور ہم اپنی غلامی کو مانتے ہیں، پہچانتے ہیں اور اسے تسلیم کر کے زندگی گزارتے ہیں، تو ہم اللہ تعالیٰ کے محبوب اور پسندیدہ بنتے ہیں۔ میرے بھائیوں، اسلام نے ہم اور آپ کو بتایا کہ میری اور آپ کی یہ زندگی اللہ تعالیٰ کی بندگی، اللہ کی غلامی میں گزرنی چاہیے۔ ہمارے سارے معاملات، ہمارے اپنے احساسات، ہماری اور آپ کی خواہشیں، ہمارے اور آپ کے خیالات، ہماری اور آپ کی آرزوئیں اور تمنائیں، ہماری اور آپ کی سوچ، ہمارے اور آپ کے فیصلے، ہمارے اور آپ کے اصول ضابطے جو زندگی گزارنے کے لیے ہم نے اپنی زندگی میں بنائے، یا پھر اپنے گھر بار میں بنائے، یا اپنے سماج سوسائٹی میں ہم نے بنائے، ان سارے معاملات کو ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کے تابع رکھیں، اللہ تعالیٰ کے حکم کو سب پر مقدم رکھیں، اور ہمارے سارے احکام کو اللہ تعالیٰ کے احکامات کی روشنی میں ترتیب دیں۔ یہی اصل میں ہماری اور آپ کی غلامی ہے، یہی ہماری اور آپ کی اصل میں بندگی ہے۔ میرے بھائیوں، اسلامی شریعت مجھ کو اور آپ کو یہ سکھاتی بتاتی ہے کہ اس دنیا میں ایک عام انسان کا سب سے اونچا مقام یہ ہو سکتا ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا اچھا اور سچا غلام بن جائے، ہم اور آپ اللہ تبارک و تعالیٰ کے صحیح معنوں میں بندے بن جائیں۔ یہی ہماری سب سے بڑی کامیابی ہے، اور یہی ہماری اور آپ کی سب سے بڑی کمائی ہے، اور یہی ہماری اور آپ کی دنیا اور آخرت دونوں جگہ کامیابی اور کامرانی کی ضمانت ہے کہ ہم اللہ تعالیٰ کے سچے اور اچھے غلام اور بندے بن جائیں۔ حاضرین گرامی، اب ہم اور آپ ایسے بندے بننا چاہتے ہیں جس بندے کو اللہ تبارک و تعالیٰ پسند کرتا ہو، اللہ تعالیٰ محبت کرتا ہو، تو پھر ایک بات ہمیں یاد رکھنی پڑے گی کہ بندگی کے اعلیٰ مقامات، بندگی کے اونچے درجات، اللہ تعالیٰ کے پسندیدہ اور قریب بندے بننے کا جو راستہ ہے، یہ قربانیوں سے ہو کر گزرتا ہے۔ بغیر قربانی دیے ہم اور آپ اچھے بندے نہیں بن سکتے، سچے بندے نہیں بن سکتے، اللہ تعالیٰ کے قریبی بندے نہیں بن سکتے۔
इस दुनिया को अल्लाह ताला ने कुछ ऐसा बनाया है और इंसान को इस दुनिया से कुछ ऐसे जोड़ दिया है कि तुम्हारा इम्तिहान इसमें है कि तुम दुनिया में हो, दुनिया की चीजों से जुड़े हुए हो, दाएं बाएं आगे पीछे ऊपर नीचे सब तरफ से बहुत सारी चीजों से तुम जुड़े हुए हो जो तुम्हें अपनी तरफ खींचती, तुम्हें बांध कर रखती है, तुम्हें पकड़ कर रखती है। लेकिन तुम्हारा इम्तिहान ये है कि तुम इन सारी चीजों को कुर्बान करने का सलीका सीखो, अल्लाह ताला की बंदगी के कमाल को पाने के लिए कुर्बानी देने का सलीका आना चाहिए। भाइयों, अलहिल ने लिखा है कि अल्लाह ताला की जो बंदगी होती है, इंसान के अंदर अगर बंदगी का कमाल आना है तो तीन बातें बंदा अपने अंदर यकीनी तौर पे पैदा करे। एक तो ये कि अल्लाह तबारक व तआला का डर आदमी के अंदर होना चाहिए। दूसरा ये कि आदमी के अंदर अल्लाह ताला ही से उम्मीदों का मरकज अल्लाह ताला ही हो, अल्लाह ही से सारी उम्मीदें वाबस्ता करें। और तीसरा नंबर जो इन दोनों से ज्यादा अहम है वो ये कि अल्लाह तबारक व तआला से मोहब्बत भी करें, खौफ भी, रजा यानी उम्मीद भी और मोहब्बत भी। ये तीनों जज्बात जब साथ में चलते हैं तब जाकर एक बंदा अल्लाह ताला का बंदा बनता है। और जब ये तीनों चीजें बंदे के अंदर इकट्ठा हो जाती है ना, तो फिर हर चीज की कुर्बानी देना इंसान के लिए आसान हो जाता है। अल्लाह तबारक व तआला के अलावा किसी और का डर हमारे दिल में इतना ना हो कि हम अल्लाह के अलावा किसी और से डरने वाले बन जाएं, और उम्मीदें भी अल्लाह ताला के अलावा किसी और से हमारी इतनी ना हो कि हम उन उम्मीदों के गुलाम बन जाएं, और अल्लाह की मोहब्बत के अलावा किसी और की मोहब्बत इतनी ना हो कि हम अल्लाह ताला की मोहब्बत को कुर्बान करके दूसरी मोहब्बतों के तकाजों को पूरा करने में लग जाए। जिस दिन हमने यह सलीका सीख लिया कि हमारी उम्मीदों का महवर और मरकज अल्लाह तबारक व तआला, हमें अल्लाह ही से उम्मीदें हैं, और जिस दिन हमने ये तरीका सीख लिया कि हमारे अंदर डर, हकीकी डर सिर्फ अल्लाह तबारक व तआला का है, और जिस दिन हमने ये तरीका सीख लिया कि अल्लाह की मोहब्बत के बाद ही सारी मोहब्बतें हैं, तो फिर यूं समझिए कि हमने कुर्बानी देने का सलीका सीख लिया। सुभान अल्लाह, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने अपने बेटे को अपने ही हाथों ज़बह करने का हुक्म दिया। कितनी बड़ी आजमाइश। अलैहि ने लिखा है कि अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को एक मुकाम दिया, इत्तखद अल्लाह इब्राहिम खलीला, अल्लाह ताला ने इब्राहिम को अपना दोस्त, अपना मुकर्रब तरीन बंदा बनाया। अल्लाह ने ये मुकाम दिया, इस मोहब्बत का तकाजा ये था कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम के दिल में किसी और की मोहब्बत अल्लाह ताला की मोहब्बत के दर्जे तक या उसके करीब भी फटकने ना पाए। अल्लाह ने बड़ी उम्र के बाद, बुढ़ापे के करीब जाकर जब अल्लाह ताला ने 80 साल की उम्र में बेटा अता किया, बेटे की मोहब्बत हजरत इब्राहिम के दिल में थी। अल्लाह ताला ने आजमाया अपने बंदे को, कहीं ऐसा तो नहीं कि इस बेटे की मोहब्बत जो बेटा बड़ी आरजुओं के बाद, बड़ी दुआओं के बाद, बड़े लंबे इंतजार के बाद, बड़ी मायूसी की, जो दुनिया के एतबार से मायूसी, अंबिया मायूस नहीं होते लेकिन दुनिया के एतबार से मायूसी की उम्र को पहुंचने के बाद जो बेटा दिया गया, उस बेटे की मोहब्बत कहीं बहुत ज्यादा तो दिल में घर नहीं कर गई। अल्लाह तबारक व तआला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को ख्वाब में दिखलाकर हुक्म दिया कि अपने हाथों अपने बेटे, जीते जागते बेटे को ज़बह करो। हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम तैयार हो गए, बच्चे को लेटा दिया, अपने हाथ में छुरी ले ली और अपने बच्चे को अपने हाथों से ज़बह करने के लिए आमादा हो गए। अल्लाह तबारक व तआला ने कुरान की आयत उतारी और अल्लाह ताला ने कहा कि हमने तुम्हारी ये कुर्बानी कबूल कर ली। अलैहि ने लिखा है कि यह हजरत इब्राहिम का इम्तिहान था कि बंदगी में जो कुर्बानी देनी चाहिए वो तो देते ही आए हो इब्राहिम, तुम्हारी सारी जिंदगी तो कुर्बानियां ही है ना, इब्तिदा से कुर्बानियां देते आए हो, जिंदगी के आखिरी मरहले में भी कहीं बेटे की मोहब्बत ने वो मुकाम ना पा लियो जहां कुर्बानी देने में तुम झिझक महसूस करो, तुम उस इम्तिहान में भी कामयाब हुए। अल्लाह ताला ने हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम के बदले, इस्माइल अलैहिस्सलाम के बदले, इब्राहिम के बेटे हजरत इस्माइल के बदले, वह फदैनहु बिदिब्हिन अज़ीम, अल्लाह ताला ने एक दुम्बे को, बहुत बड़े दुम्बे को अल्लाह ताला ने ज़बह करवा दिया। भाइयों, हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का ये किस्सा अगर हम और आपको एक सबक देता है तो वह सबक ये है कि हजरत इब्राहिम ने जिस तरह अल्लाह की मोहब्बत में अल्लाह की खातिर अपने बच्चे को कुर्बान करने के लिए आमादगी जाहिर कर दी थी ना, असल में हमारी और आपकी जिंदगी का इम्तिहान भी यही है।
हम और आप अपनी जिंदगी में कितनी कुर्बानी दे पाते हैं, जितनी बड़ी कुर्बानी उतनी बड़ी कामयाबी, जितनी बड़ी कुर्बानी उस कदर आला मुकाम, जिस कदर बड़ी कुर्बानी उस कदर ज्यादा अल्लाह ताला के मुकर्रब और चहीदे बंदे, जिस कदर हम और आप अपने आप को कुर्बान करने, अपने मसलहतों को अपनी जरूरतों को कुर्बान करने पे आमादा रहे, उसी कदर अल्लाह ताला की बंदगी की लज्जत, बंदगी की मिठास, बंदगी का मजा और अल्लाह ताला के करीब होने का मौका, अल्लाह ताला की नजदीकी और कुर्बत मेरा और आपका मुकद्दर होगी। देखिए कुरान मजीद में अल्लाह तबारक व तआला ने यह बताया, हमें सिखलाया है कि अल्लाह ताला की इस बंदगी की राह में कौन कौन सी मोहब्बतें, कौन कौन सी चीजें आती हैं, या दूसरे अल्फाज में कुर्बानी किन चीजों की देनी पड़ती है। कुरान सुन्नत में ये बात अल्लाह ने नबी अलैहिस्सलाम ने बड़े वाज़े अल्फाज में बयान फरमाई है। अल्लाह ने फरमाया زُيِّنَ لِلنَّاسِ حُبُّ الشَّهَوَاتِ مِنَ النِّسَاءِ وَالْبَنِينَ وَالْقَنَاطِيرِ الْمُقَنطَرَةِ مِنَ الذَّهَبِ وَالْفِضَّةِ والخيل المسومه والانعام والحرث। अल्लाह ताला ने कहा इंसान की जो पसंदीदा चीजें हैं इनकी मोहब्बत को अल्लाह ताला ने मुज़य्यन करके दिखाया हुआ है, यानी इंसान के नफ्स के नजदीक को चीजें बड़ी पसंदीदा है और इनकी पसंद भी इतनी है कि आदमी को उन्हीं के पीछे लगा रहना अच्छा लगता है। वो क्या चीजें हैं? मिनल निसा, मर्दों को खिताब किया है, इसलिए अल्लाह ताला ने कहा औरतों की मोहब्बत इंसान की तबीयत में उसकी ख्वाहिशात में अल्लाह ने रखी, और अगर औरत है तो जिनसे मुकाबिल मर्द की ख्वाहिश उसके अंदर रखी। मिनन निसाई वल बनीन, औलाद की मोहब्बत है, औलाद की ख्वाहिश है। वल कनातीर अल मुकंतरा मिन अदहब वल फिद्दा, सोने और चांदी के ढेर अगर आदमी के पास इकट्ठा रहे, आदमी को सोना मिल जाए, आदमी को चांदी मिल जाए, और इसको पुराने जमाने में यही पैसे की शक्ल थी सोना चांदी, आज के जमाने में हम कहें तो यूं कहें बैंक बैलेंस आदमी के पास आ जाए, करेंसी आदमी के पास इकट्ठा हो जाए, रुपयों के की गठिया गठिया रुपयों की जो बंडल आदमी के पास इकट्ठा हो जाए, तो आदमी इनकी मोहब्बत आदमी के दिल के अंदर है, माल की मोहब्बत। वल खैल अल मुसव्वमा निशान ज़दा ऊंट, यानी निशान ज़दा घोड़े, यानी वो घोड़े जो बिल्कुल तैयार हैं, चाहे लंबे सफर की बात हो या उस पर सवार होकर लड़ने के लिए तैयारी की बात हो। माल खैरुल मुसव्वमा वल अनआम, चौपायों का एक रेवड़ों का, जानवरों का एक रेवड़। वल हर्थ, खेती बाड़ी है, यानी जमीन जायदाद कारोबार, ये सारी चीजों की मोहब्बत अल्लाह ताला ने इंसान के दिल में रखी है। फिर अल्लाह ने क्या कहा? का दाली का मता और हयाती दुनिया, अल्लाह के बंदो ये समझो ये दुनिया का ये सारा का सारा ये लंबी फहरिस्त आई, दाली का मता और हयाती दुनिया, ये इस दुनियावी जिंदगी का साजो सामान है, ये इस दुनियावी जिंदगी का साजो सामान है। वल्लाहु इंदहु हुस्नुल मआब, हकीकी मुकाम, हकीकी ठिकाना जो बड़ा अच्छा है वो तो अल्लाह तबारक व तआला के पास है। अल्लाह ने सिखाया कि मोहब्बतें कौन सी हैं जिनको कुर्बान करना है, और अल्लाह ने सिखाया इन मोहब्बतों को कुर्बान करके ही आदमी अल्लाह ताला के पास क़रीबी बंदा बनता है। इन सब की मोहब्बत बचा है, बेजा नहीं है, लेकिन जब कुर्बान करने की जरूरत पड़े तो कुर्बान करना पड़ेगा, इनके इन मोहब्बतों की कुर्बानी देनी पड़ेगी। दूसरे मुकाम पर अल्लाह ताला ने कुछ और मोहब्बतों का तज़किरा किया, कुछ और चीजों का तज़किरा किया जिनकी कुर्बानी एक इंसान को इस दुनिया में देनी पड़ती है अगर वो अल्लाह का बंदा बनना चाहता है, बंदगी के तकाजों को पूरा करना चाहता है, वाकई मानों में अल्लाह ताला का चहीदा बंदा बनना चाहता है, तो उसे इन चीजों की कुर्बानी देनी पड़ेगी। क्या चीजें? अल्लाह ने फरमाया कुल इन्काना आबाउकुम व अबनाउकुम व इख्वानुकुम व अज़वाजुकुम व अशीरतुकुम واموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها احب اليكم من الله ورسوله وجهاد في سبيله فتربصوا حتى ياتي الله بامره والله لا يهدي القوم الفاسقين। अल्लाह ने कहा कि अल्लाह के नबी आप कह दीजिए कि इनका आबाउकुम, तुम्हारे आबा व अजदाद, तुम्हारे अपने बाप सगे बाप या उनके वालिद दादा, तुम्हारे पर दादा, तुम्हारी ऊपर की जो जो तुम्हारा सिलसिले नसब है आबा व अजदाद, और आबा व अजदाद के मसाइल, व अबनाउकुम या तुम्हारी अपनी औलाद, तुम्हारी नस्ल, तुम्हारी औलाद, तुम्हारे पोते, तुम्हारे नवासे, व इख्वानुकुम तुम्हारे अपने भाई, तुम्हारे अपने भाई, व अज़वाजुकुम तुम्हारी अपनी बीवियां, तुम्हारे अपने शौहर, व अशीरतुकुम तुम्हारा अपना करीबी घराना, करीबी रिश्तेदार,
माल जो तुमने कमा के रखे हुए हैं, वो तिजारत या वो तिजारत वो बिजनेस कि जिसके डूब जाने का हमेशा डर तुम्हें लगा रहता है, जिसका डूब जाना तुम्हें पसंद नहीं है, वो घर जो तुम्हें बहुत पसंद है, अगर इनमें से कोई भी चीज तुम्हारे नजदीक अल्लाह और उसके रसूल से ज्यादा पसंदीदा हो जाए, अल्लाह और उसके रसूल के मुकाबले में ज्यादा महबूब हो जाए और अल्लाह की राह में जिहाद करने की राह में रुकावट बन जाए तो क्या होगा? इंतजार करो का फैसला तुम्हारे हाथ में आ जाए। वल्लाहु ला यहदी अल-क़ौमल फासिकीन, ऐसे लोग फासिक हैं, नाफरमान हैं, ऐसे लोगों को अल्लाह ताला हिदायत नहीं देता। मेरे भाइयों, इस दूसरी आयत में अल्लाह ने यह बताया कि इंसान इस दुनिया में बंदगी के तकाजों को किन लोगों की खातिर कुर्बान करता है, अल्लाह की बंदगी करना है, बंदगी के मुकाबले में आदमी किनकी खातिर बंदगी से दस्त बरदार हो जाता है, बंदगी को पूरा नहीं कर पाता। अल्लाह ने गिना दिया, अपने आबाओ अजदाद के लिए, अपनी औलाद, अपने पोतों नवासों के लिए, अपने भाइयों के लिए, अपनी अपनी बीवियों शोहरों के लिए, अपने खानदान कबीले के लिए, जो माल जमा करके रखा है उसकी हिफाजत के लिए, या तिजारत जो बड़ी लंबी बनाई हुई है उसके नुकसान से डरते हुए, या अपने अच्छे खासे बड़े छोटे जो अल्लाह ने मकान दिए जो तुम्हें पसंद है, इन्हीं सब चीजों के खातिर आदमी अल्लाह की मोहब्बत को कुर्बान कर देता है। अल्लाह ने कहा कि सलीका ये सीखना चाहिए, अल्लाह की मोहब्बत की खातिर इन सबको कुर्बान होना चाहिए, इनमें से किसी चीज के लिए अल्लाह की मोहब्बत को कुर्बान नहीं होना चाहिए। मेरे भाइयों, अल्लाह ताला ने हम और आपको सिखलाया बतलाया है कि बंदगी का कमाल कुर्बानियों से हासिल होता है, कुर्बानियों से गुजर कर आदमी बंदगी के कमाल को पहुंचता है। सुभानअल्लाह, सहाबा इकराम रिज़वानुल्लाह अलैहिम अजमईन की तरबियत अल्लाह ताला ने ऐसे ही की। अल्लाह ने कुरान मजीद की आयत उतारी, अल्लाह ने कहा लन तनालुल बिर्रा हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, तुम नेकी के कमाल को उस वक्त तक नहीं पा सकते जब तक उसमें से खर्च ना करो जो तुम्हें सबसे ज्यादा पसंदीदा है। सुभान अल्लाह, क्या हुआ? हजरत अबू तलहा अंसारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का बाग था मदीने में, बैरुहा नाम था, बड़ा शानदार बागीचा था, पानी बड़ा मीठा था। खुद अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शाम के वक्त में कभी उनके बागीचे में जाते, वहां बैठ कर पानी वगैरह पिया करते थे। हजरत अबू तलहा इस आयत के नाजिल होने के साथ अल्लाह के नबी के पास आते, आकर कहते हैं अल्लाह के नबी, अल्लाह फरमाता है जब तक तुम सबसे ज्यादा अपनी पसंदीदा चीज में से खर्च नहीं करोगे तुम नेकी के कमाल को नहीं पा सकोगे। अल्लाह के नबी, मेरा सबसे अच्छा बाग तो मेरा अपना बैरोहा बाग है। अल्लाह के नबी, आज अपने आपके सामने ये बाग अल्लाह ताला की राह में देखा। सहाबा समझते थे कि कुर्बानियों से बंदगी के तकाजे पूरे होते हैं, कुर्बानियों से ही बंदगी के मुकामात पाए जाते हैं, और ये कुर्बानी सिर्फ माल की नहीं। हमारा जहन लिखा है कि हम आमतौर पर समझते हैं कि कुर्बानी का मतलब माल ज्यादा अल्लाह के राह में है, वो भी है, लेकिन असल चीज है हमारे अपने नफ्स की कुर्बानी। इंसान के अपने नफ्स में माल ही सब कुछ नहीं होता। कई मरतबा आदमी की अपनी जिद, आदमी की अपनी हठधर्मी, आदमी की अपनी राय, आदमी की अपनी सोच, आदमी के अपने फैसले, आदमी की दुनिया के बेशुमार चीजें, याद रखो भाइयों, अल्लाह की बंदगी कुर्बानी चाहती है। कुर्बानी देने का सलीका सीखो, कुर्बानी देने का सलीका सीखो कि अल्लाह ताला को अगर पाना है तो दुनिया में बहुत बार चीजों को खोना पड़ता है, बस चीजों की कुर्बानी देकर अल्लाह ताला को हम और आप पा सकते हैं। इस्लाम ने हम और आपको यही सलीका सिखलाया है। और अलबत्त एक बात याद रखी, इस्लाम ने एक बात यह कही कि अल्लाह तबारक व तआला ने कुर्बानी के नाम पर इंसानों को दुनिया पूरी छोड़ देने का हुक्म नहीं दिया। ये भी बसा औकात लोगों का गलत तसव्वुर है। लोग समझ बैठते हैं कि बीवी शोहर को छोड़कर, शोहर बीवी को छोड़कर, बाप बच्चों को छोड़कर, बच्चा बाप को छोड़कर, खानदान कबीले को छोड़कर अल्लाह ताला का बनना पड़ेगा। ये रहबानियत इस्लाम की नजर में, ये रहबानियत है कि कोई आदमी यह समझ ले कि कुर्बानी का मतलब ये कि सारी दुनिया छोड़ छाड़ के आदमी अल्लाह ताला का हो जाए, नहीं। अल्लाह ताला ये कहता है कि तुम्हें इसी दुनिया में रहना है, इन सब से जुड़ा रहना है, इन सब के साथ रहकर इन सब के मसाइल को निभाना है, लेकिन इनके दरमियान अल्लाह ताला की मोहब्बत को सबसे ऊंचा रखना है। आप यकीन करें, सारी दुनिया छोड़कर अल्लाह तबारक व तआला को पाने की कोशिश करना आसान है, मुश्किल नहीं है।
सारी दुनिया को छोड़ देना और एक अल्लाह की तलाश में अल्लाह की बंदगी में लग जाना आसान है, लेकिन असल इम्तिहान ये है कि आप दुनिया में रहें लेकिन दुनिया के ना रहें, आप दुनिया के साथ उठे बैठे चले फिरे खाए पिए सारी दुनिया से रिश्ता ताल्लुक रखें, सबके तकाजों को पूरा करें, सारे मसाइल हल करें, लेकिन फिर भी आप उनके ना होकर अल्लाह ताला के बनकर जिए, असल इम्तिहान तो ये है ना, असल आजमाइश तो ये। क्या हुआ? अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने कुछ तीन सहाबी अल्लाह के नबी की गैर मौजूदगी में अल्लाह के नबी के घर आए, अल्लाह के नबी की अज़वाज मुतहरात से अल्लाह के नबी की इबादत की कैफियत पूछी, अल्लाह के नबी की कैफियत सुनने के बाद कहने लगे, एक ने कहा मैं आज के बाद शादी ही नहीं करूंगा, दूसरे ने कहा मैं रात में सोऊंगा नहीं सिर्फ इबादत ही करूंगा, तीसरे ने कहा दिन में कभी बगैर रोजे के नहीं रहूंगा, रोजा ही रोजा होगा मेरा। अल्लाह के नबी को बाद में पता चला तो अल्लाह के नबी ने कहा देखो तकवा तो वो है जो मैं अख्तियार करता हूँ, अल्लाह की खशियत तो वो है जो मैं अपनाता हूँ, और मेरा तरीका क्या है, मैं शादी करता भी हूँ अल्लाह की इबादत करता भी हूँ, मैं रात में सोता भी हूँ और रात भर की इबादत भी करता हूँ, और मैं रोजा रखता भी हूँ रोजा छोड़ता भी हूँ। और अल्लाह के नबी ने कहा कोई अगर अल्लाह की राह में कुर्बानी देने का मतलब ये समझता है मुझसे आगे बढ़कर मेरी तरह दुनिया में जीने के बजाय मुझसे आगे बढ़कर सारी दुनिया छोड़कर अल्लाह का हो जाएगा, फमर रगीब अन सुन्नती फलैस मिन्नी, जो मेरे रास्ते से मुंह फेरेगा वो मुझ में से नहीं है, उसके रास्ते वो मेरे तरीके पर नहीं है। आइयो मालूम ये हुआ कि इस्लाम ने हम और आपको एक बड़ा प्यारा सा दीन दिया, जो दीन हम और आपको सिखलाता है कि इस दुनिया में जियो, इस दुनिया के मसाइल से ताल्लुक रखो, यहाँ इंसान को अल्लाह ने दुनिया में पैदा किया है इस दुनिया में खेती करने के लिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाया करते थे المؤمن الذي يخالط الناس ويصبر على أداهم خير من المؤمن الذي لا يخالط الناس ولا يصبر على أداهم, فرماتے تھے وہ مسلمان وہ مومن جو لوگوں سے ملتا جلتا ہے اور لوگوں سے ملنے کی وجہ سے مشکلات آتی ہیں پریشانیاں آتی ہیں لوگوں کی طرف سے تکلیفوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے, ایسا مومن جو تعلقات رکھ کر ان کی تکلیفوں پہ صبر کرتا ہے یہ اچھا ہے بہتر ہے اس مومن کے مقابلے میں جو لوگوں سے تعلقات ہی نہیں رکھتا کہ تکلیف ہی نہ پہنچے۔ اسلام ہمیں کیا سکھاتا ہے, اس دنیا میں رہو, اس دنیا کی جو جائز چیزیں ہیں ان سے جڑے رہو, اور جڑے رہ کر اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندگی کرو, اور بندگی کی خاطر جو چیز رکاوٹ بنتی ہے اس چیز کی قربانی دینے کا سلیقہ سیکھو, یہی اللہ تعالیٰ نے ہم اور آپ کو سکھایا۔ اور اللہ تعالیٰ کا جو دین ہے جو شریعت ہے اس شریعت کے بارے میں ایک زاویہ یاد رکھو, لا یکلف اللہ نفسا الا وسعها, اللہ تعالیٰ ہر نفس کو اتنے ہی کا مکلف کرتا ہے جتنی اس کے پاس استطاعت ہے۔ العلم نے لکھا کہ اس کا دوسرا مطلب یہ بھی ہے کہ اللہ نے جو بھی حکم دیا ہے آدمی کو یہ سمجھنا چاہیے کہ یہ میری استطاعت میں ہے, اللہ نے اسی لیے مجھے اس کا حکم دیا۔ آدمی یہ سوچے کہ میں دنیا چھوڑے بغیر اللہ کا نہیں ہو سکتا, یہ تمہاری غلط فہمی ہے, اور آپ نے یہ سمجھ لیا کہ میں اگر دنیا میں جاؤں گا اللہ تعالیٰ کا ہو جاؤں گا میں دنیا نہیں نبھا سکتا, یہ آپ کی غلط فہمی ہے۔ اسلام نے اگر آپ کو دنیا میں رہ کر دنیا کو برت کر اللہ تعالیٰ کی بندگی کرنے کا حکم دیا, ان دونوں کو ساتھ لے کر اللہ کی محبت کو سب سے اوپر رکھ کے چلنا انسان کی استطاعت میں ہے, اسی لیے اللہ تعالیٰ نے انسان کو اس کا مکلف کیا ہے۔ حاضرین گرامی, آج کے اس خطبہ جمعہ میں جو پیغام میں آپ کو دینا چاہ رہا تھا وہ یہی کہ اللہ تعالیٰ کی بندگی کا کمال مجھ سے اور آپ سے قربانیاں چاہتا ہے, یہ سلیقہ ہمیں آنا چاہیے کہ اللہ کی محبت میں قربانی دینے والے ہم بن جائیں, یہ انداز ہمیں سیکھنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ کی بندگی قربانیوں کے راستے سے ہو کر گزرتی ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک صحابی کے بچے کا انتقال ہو گیا, چھوٹا بچہ چہیتا بچہ, اور بچہ بچپن میں انتقال کر گیا تو بڑے زیادہ غمگین بہت زیادہ غمزدہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے خوشخبری سنائی, اور دوسرے صحابی جن کی آنکھیں اللہ تعالیٰ نے نہیں دی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, یہ بچوں بچے آنکھیں یہ سب آدمی کی مرغوبات ہیں پسندیدہ چیزیں لیکن اللہ نے لے نہیں اللہ نے نہیں دی, اللہ کے نبی نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے کہا کہ اگر میں اپنے بندے کی آنکھیں لے لیتا ہوں اور وہ بندہ اس پر صبر کرتا ہے, یہی اصل قربانی, راضی رہے اللہ کے فیصلے پر, اگر وہ صبر کرتا ہے
तो ये बात अल्लाह ने कही कि ऐसे साबिर बंदे, ऐसी कुर्बानी देने वाले बंदे के लिए मेरे पास जन्नत के अलावा कोई और बदला मैंने नहीं रखा है। मेरे भाइयों, हमारी हर कुर्बानी का सच्चा कदरदान अल्लाह ताला है, हमारी हर छोटी बड़ी कुर्बानी की कदरदानी अल्लाह ताला करेगा। فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ, एक जर्रा बराबर भी हमने नेकी की खैर का काम किया, हम देखेंगे अल्लाह ताला के पास कि अल्लाह ताला उसको बहुत ज्यादा बड़ा चढ़ाकर हमें लौटाएगा। अल्लाह से दुआ कीजिए कि अल्लाह ताला मुझे, आप सभी हजरात को, तमाम खवातीन को जो बातें कहीं सुनी गई, कहने और सुनने से ज्यादा समझने की तौफीक अता फरमाए, और जो बातें समझ में आती हैं पर अमल पैरा होने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह ताला बंदगी का कमाल हमें नसीब फरमाए, कुर्बानी देने की तौफीक और उसका सलीका हमें अता फरमाए। अल्लाह ताला जब तक दुनिया में रखे ईमान और इस्लाम पर कायम रखे, और जब अपने पास बुलाए तो ईमान की हालत में बुलाए। आमीन। वा आखिरु दावाना अल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।